सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जैसे मैंने पहले बताया, आज हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ मग केक करेंगे। सो द फर्स्ट मग केक दैट वी विल बी डूइंग इज टूटी फ्रूटी मग केक। तो उसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमें मैदा चाहिए 1/4 कप, मिल्क चाहिए 1/4 कप, ऑयल चाहिए 2 टेबलस्पून, चुटकी भर सॉल्ट चाहिए, 1/8 टीस्पून बेकिंग पाउडर चाहिए, उस चुटकी भर बेकिंग सोडा चाहिए, एंड वनीला एसेंस एंड बटरस्कॉच एसेंस दोनों चाहिए। एंड जो तेल ले वो ध्यान रखिए आप बिना स्मेल का लीजिए। तो मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, तो आप भी प्रेफरेंस रिफाइंड ऑयल ही कीजिए। एंड देन हमें टूटी फ्रूटी के लिए थोड़ी सी चेरीज चाहिए। मेरे पास सिंगल कलर्ड थी तो मैंने वो ली है। अगर आपके पास मल्टी कलर्ड है तो वो ले लीजिए, बिकॉज वो ज़्यादा सुंदर लगेगा केक में। नाउ लेट्स मूव टू द प्रोसेस। हम सारे इंग्रेडिएंट को मग में डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको ये मग केक की रेसिपी अच्छी लगी हो, डू लाइक माय वीडियो। एंड इसको तब तक मिक्स करेंगे जब तक सारा इंग्रेडिएंट अच्छे से ना हो जाए। एंड देन लास्ट में चेरीज डालेंगे, सो दैट जब हम इसको माइक्रोवेव करें तो चेरी ऊपर नजर आए। अब हम इसे माइक्रोवेव करेंगे फॉर अराउंड 2 मिनट्स। नाउ आवर mug cake is ready to be served. See how tempting and delicious it is looking. Now let's move to the next recipe, that is the chocolate mug cake. तो ingredients are मैदा 1/4 cup, oil 2 tablespoon, cocoa powder 2 tablespoon, milk 1/4 cup, sugar 1/4 cup, baking powder, baking soda and salt। ये बहुत ही कम क्वांटिटी में हमें ये सब चाहिए। अब हम मग लेंगे एंड उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो क्वांटिटी मैंने ऑलरेडी मेंशन किए उसमें हम डालेंगे। वनीला एसेंस भी है, सॉरी मैं वो भूल गई थी बताना। एंड ऑयल अगेन वील बी यूजिंग स्मेललेस ऑयल, तो मैंने रिफाइंड ही यूज किया है। सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से, सो दैट देयर आर नो लम्प्स। एंड इसे माइक्रोवेव किया फॉर 2 मिनट्स एंड द यमी डिलिशियस मग केक इज रेडी। अगर आपको ये वाला केक पसंद आया हो, गिव इट अ थम्स अप। एंड नाउ द फाइनल रेसिपी इज ऑफ ओरियो मग केक। इट इज़ वेरी सिंपल। इसके लिए हमें ओरियो चाहिए, मिल्क चाहिए 1/4 कप, मैंने 10 रुपीज़ वाला ओरियो लिया है, वनीला एसेंस चाहिए, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा। अब हम ओरियो को जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। मैंने जार में डाल लिया है, मैंने ग्राइंड कर लिया है, मग में डाल दिया है। अब हम बाकी इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। गिव इट अ थोरो मिक्स सो दैट कोई भी लम्स ना रहे एंड जो भी इंग्रेडिएंट्स है अच्छे से
मिक्स हो जाए। एंड इसे अब हम माइक्रोवेव में रखेंगे फॉर अराउंड 2 मिनट्स एंड आवर यमी ओरियो मग केक इज रेडी। अगर आपको मेरी ये मग केक की रेसिपी पसंद आई हो एंड डू लाइक इट एंड कमेंट सेक्शन में लेट मी नो आपको तीनों में से कौन सी सबसे ज़्यादा पसंद आई। एंड do like, share, comment and also subscribe to my channel in case you are new. Thank you. Keep watching. Bye bye.